बंधुओं, एक बात सदैव याद रखना, यदि बेवजह लोग आपके ऊपर कलंक लगा रहे हैं, उसी समय फड़फड़ाइए मत। थोड़ा धैर्य रखो, थोड़ी शांति रखो। अगर आप सत्य हो, अगर आप शुद्ध हो, सही समय की प्रतीक्षा करो। सही समय आने पर तनिक सा जवाब देना है बस, कि नहीं, हमारे ऊपर जो आरोप प्रत्यारोप या जो आप लोगों ने आक्षेप लगाया वो ये है, वास्तविकता ये है। क्योंकि उसी समय यदि आप बोलने लगे तो ज्यादा लोग हावी हो जाएंगे आपके ऊपर। इसलिए कुछ समय शांति रखो, उसके बाद सही समय देख करके उत्तर दो।